तो किसी भी परिंदे के जो जिसको ठंड लग रही हो उसके मुंह में डाल देंगे, ठीक है। उसका मतलब पानी निकाल के जो भी उसके अंदर पानी होता है वो डाल देंगे तो वो सर्दी से जो है वो महफूज रहेगा, उसके जिस्म में गर्माहट होगी। और इसके अलावा इसको हॉट पे लाने के लिए, हीट पे लाने के लिए जो है वो परिंदों को इस्तेमाल करवाया जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये है कैप्सूल। ओके व्यूअर्स, तो ये है कैप्सूल ए एंड डी के नाम से, ठीक है, विटामिन ए और विटामिन डी, ठीक है। तो ये चाइना के कैप्सूल है, चाइना से आते हैं, ये यहाँ के पाकिस्तानी नहीं है। 500 कैप्सूल होते हैं इसके अंदर, ठीक है। ये आप कैप्सूल देख सकते हैं, 500 कैप्सूल होते हैं। और ये जो है वो आपको बेहतरीन चीज़ है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, ठीक है। ये आप एक परिंदे को अगर एक कैप्सूल भी आप यूज़ करवा दें, ठीक है, अगर इसको खोल के आपने जो है वो यूज़ इस तरीके से करवाना है कि इसमें कोई सी भी सुई आप चुभो दें तो वो उसमें से पानी निकलेगा, जो भी तेल होता है वो निकलेगा। वो आप परिंदे को पकड़ के उसको पिला दें तो वो भी उसके लिए बेहतरीन हो जाएगा, ठीक है। तो उसको ये सर्दी नहीं लगेगी और वैसे हीट में लाने के लिए भी ये बेहतरीन होता है। तो ये देखिए पीछे से सारी चाइना में लिखा हुआ है, पता नहीं क्या क्या। तो ये है चाइना की कंपनी है, ये चाइना से आता है, ये यहाँ का पाकिस्तानी नहीं है, ठीक है। तो ये है भाई कैप्सूल, इसको कॉड लीवर ऑयल भी बोलते हैं और इसको जो है वो मछली के कैप्सूल, एवियन कैप्सूल भी बोलते हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं। तो ये आपको इजीली जो है वो अवेलेबल हो जाता है शॉप में। जो इसको यूज़ करवाने का तरीका जो है वो ये है कि एक कैप्सूल आप निकालें, जिसको परिंदे को सर्दी लग रही है या आप वैसे एहतियातन यूज़ करवाना चाहते हैं सर्दियों में, तो आपने ये कैप्सूल जो है 1 किलो के अंदर 5 कैप्सूल आप जो है वो सुई उसमें लगा के जो है उसका तेल निकाल के, ठीक है, 5 किलो कैप्सूल, 1 किलो बाजरा हो या मिक्स फीड हो, जो भी हो उसके अंदर आपने डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है और उसके बाद परिंदों को आपने यूज़ करवाना है। तो इंशाल्लाह ये बेहतरीन काम करेगा। और अगर आप चाहते हैं कि किसी मखसूस परिंदे को मैं ऐसे ही पिला दूँ ये, तो उसको भी आप पिला सकते हैं ऐसे ही, ठीक है। तो उसका तेल निकाल के आपने पकड़ के परिंदे को मुंह पे डाल दें तो इंशाल्लाह वो भी जो है वो सेट हो जाएगा। और ये हीट पे लाने के लिए भी, जो ब्रीडिंग नहीं करते परिंदे, जो बिल्कुल अभी ब्रीडिंग मूड पे नहीं है, ठीक है ना, बिल्कुल ठंडे हुए हैं, तो उनको भी आप ये दे सकते हैं, तो बेहतरीन काम करेगा ये। तो ये है, ये चीज़ है, ठीक है। तो ये आपको जो है वो मिल जाएगी। बाकी कोई भाई अगर लेना चाहे, वैसे ये मिल जाती है शॉप वगैरह पे, ठीक है ना, तो इसका कोई ऐसा चक्कर नहीं है। आपको ये मिलेगी कहाँ से, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, तो आप उसको फॉलो करके जो है वो इसको परचेज कर सकते हैं। और बाकी इसके अलावा जो ऑप्टी ब्रीड, कल मैंने वीडियो डाली थी, काफ़ी लोग कह रहे थे कि महंगी है। भाई अगर आप चाहते हैं, ठीक है ना, आप लोगों के लिए एक आसानी के लिए एक ये कर दिया है कि काफ़ी लोग जो है उनके परिंदे कम है लेकिन वो चाहते हैं यूज़ करवाना, तो 500 ग्राम जो है वो आधा किलो है। तो अगर कोई चाहता है कि 100 ग्राम उसको भेजा जाए, ठीक है ना, TCS के थ्रू ओवरनाइट सर्विस, तो 100 ग्राम भी उसको भेजा जा सकता है, जिसके उसको भरने पड़ेंगे तकरीबन 900 रुपये, ठीक है। 900 रुपये में 100 ग्राम उसको भेज दिया जाएगा। और बाकी जो है वो ये भी आप लोगों के लिए, इसमें आप यकीन करें कि जब डब्बा खोल के तो कोई बेचता नहीं है खुले में, ठीक है ना, वैसे ही बेचते हैं। इसके अलावा जो है वो अगर खोल के बेचेगा बंदा तो उससे ज़्यादा पैसे लेते हैं वो दुकानदार। तो लेकिन फिर भी आप लोगों के लिए आप लगा लें पैसे, अगर 500 ग्राम है तो उसका जो है वो 100 ग्राम कितने का बनता है, और TCS के पैसे लगा लें तो बाकी आपको पता चल जाएगा कि ये ज़्यादा है या कम है। तो ओके व्यूअर्स, अगर वो भी चाहिए तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा मैं, तो वहाँ पे फॉलो करके आप उसको ले सकते हैं। तो ओके व्यूअर्स, इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, ठीक है। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसे ही मैं आप लोगों को वीडियो लाता रहूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दुआ में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह। के कराची के अंदर शॉप है, वहाँ से भी आपको मिल जाएगी ये। और बाकी अगर कोई भाई, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और साथ में इस बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आपको जल्द मिल सकें। शुक्रिया।